बारिश का मौसम था और भीम गुब्बारे फुला रहा था। तभी बादल चाचा ने अपनी पानी की बूंदों से भीम के फुलाए हुए गुब्बारे फोड़ दिए। यहाँ सब देखकर भीम बहुत नाराज हो गया और बादल चाचा को चिल्लाने लगा। तभी भीम आंगन में आया और एक उससे भी बड़ा गुब्बारा फुलाने लगा, पर वह भी फूट गया। आगे क्या हुआ जानने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब करें, इन वीडियो को लाइक नहीं करा तो लाइक करें। फिर भीम को एक आइडिया आता है। फिर भीम घर के अंदर से एक टब और शैम्पू की बोतल लेके आता है। उसे मिक्स करके एक बहुत बड़ा गुब्बारा फुला लेता है और फिर उसके अंदर जाकर सभी जगह को फूंक मारकर सुखा देता है।